إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف ہر طرح کی بڑائی ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں 17ویں پارے کی پہلی آیت کریمہ میں دو باتیں ہم سے بیان کی ہیں پہلی بات یہ جو میں نے مسنون خطبے کے بعد آیت بھی آپ کے سامنے پڑھی ہے اقترب للناس حسابهم لوگوں کے لیے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے وہم فی غفلت معرضون حالانکہ لوگ غفلت میں پڑ کر بدمست زندگی گزار رہے ہیں غفلت میں پڑ کر منہ پھیر کے زندگی گزار رہے ہیں وہم فی غفلت معرضون اس آیت کریمہ کے اندر دو چیزیں اللہ پاک نے بیان فرمائی ہیں پہلی چیز یہ کہ قیامت قریب ہے حساب کا وقت قریب ہے اور ہم میں سے ہر آدمی جانتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی جو علامتیں بیان کی ہیں اس میں سے جو چھوٹی علامتیں ہیں وہ ان میں سے بہت ساری علامتیں واقع ہو چکی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لفظ ہے انا والساعت کہاتین میں آ چکا ہوں مطلب قیامت آ چکی ہے میں اور قیامت دونوں یہ دو انگلیوں کی طرح آئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ الفاظ ہیں انا والساعت کہاتین میں اور قیامت یہ دو انگلیوں کی طرح آئے ہیں میں آ چکا ہوں فوراً قیامت بھی آنے والی ہے دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی علامتیں اور آپ اپنے ذہنوں میں رکھیں چھوٹی اور بڑی علامتیں جب بھی آپ سے کہا جائے گا بڑی علامت وہ ہے جو فطرت کے خلاف خرق عادت کے خلاف جو اگر خرق عادات کے مطابق اگر کوئی ہو وہ بڑی علامت ہے اس کے علاوہ اگر کوئی علامت ظاہر ہوتی ہے وہ چھوٹی علامت ہے سورج ہمیشہ یہاں سے نکلتا ہے مشرق سے نکل کر مغرب میں غروب ہوتا ہے اگر یہ عادت کے خلاف مغرب سے نکل کر مغرب سے نکلے گا تو یہ بڑی علامت ہے جانور کبھی زمین سے نہیں نکلتا اگر جانور زمین سے نکلنے لگے اور وہ بات کرنے لگے یہ بڑی علامت ہے ایسی وہ ساری چیزیں جو فطرت کے خلاف ہیں عادت کے خلاف ہیں وہ بڑی علامتیں اور وہ 10 بڑی علامتیں ہیں جس کا ایک ہی جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا ہے آج وہ بڑی علامتیں نہیں ہیں چھوٹی علامتیں
जितने भी अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अक्सर अलामतें उसमें से वाकई हो चुकी हैं। जैसे मैंने कहा, मैं और कयामत दोनों मिलकर आए हैं। हम जानते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चुके हैं, साथ में कयामत कभी भी आ सकती है। दूसरी चीज, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फितनों का दौर शुरू होगा। मेरे बाद कयामत की अलामतों में से एक अलामत है, फितने बहुत ज्यादा मुसलमानों पर आएंगे। एक हदीस में आता है, उदन का उदिन, एक हदीस में आता है कमौजिल बहर, सुभान अल्लाह, एक जो काड़ियां होती हैं हसीर की, ये काड़ी आप निकालो तो दूसरी निकलेगी, दूसरी निकालो तो तीसरी निकलेगी। हसीर का लफ्ज लेकर अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हसीर की काड़ियों की तरह फितने मुसलमानों पर आएंगे। एक खत्म नहीं होगा दूसरा आएगा, दूसरा खत्म नहीं होगा तीसरा आएगा। यह पूरी मजलिस के अंदर, यह पूरी मस्जिद के अंदर, सारे मुसलमान ने हिंद के अंदर, अगर मैं पूछूं क्या आज दौर फितनों का है, नहीं है, आप में से हर एक गवाही देगा है फितनों का दौर। हर तरीके के फितने आज मौजूद हैं, बेहयाई हो, बेशर्मी हो, हराम की कमाई हो, या मुसलमानों को दबाने का फितना हो, ये सारे फितनों के दौर में हम जी रहे हैं। अल्लाह के नबी ने जो फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसे जैसे वक्त करीब जाएगा आप समझते जाएं कि फितने और ज्यादा होंगे, कम नहीं होंगे। हज्जाज इब्न यूसुफ, हज्जाज के बारे में शिकायत की गई अनस इब्न मालिक से रजी अल्लाह अन्हु, कहा यह बड़ा जुल्म करता है, बहुत सारे लोगों को इसने कत्ल किया है। अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने यह हदीस सुनी है, जो जमाना गुजर चुका है वह बेहतर है आने वाले जमाने से, आने वाला जमाना हमेशा गुजरे हुए जमाने से खराब रहेगा। सुभान अल्लाह, क्या लफ्ज है, वल्लज़ी याती बादहु शर्रुम मिन, वल्लज़ी याती बादहु शर्रुम मिन, जो आने वाली चीजें हैं और भी खराब, और भी ज्यादा शर उसमें रहेगा। सुभान अल्लाह, और यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना बेहतर था, फिर सहाबा का जमाना बेहतर था। हां, रॉकेट नहीं थे, एयरप्लेन नहीं थे, ये टेक्नोलॉजी नहीं थी, मगर सुकून की जिंदगी थी, जिंदगी में बड़ा सुकून था। चार चीजें कुरान मजीद कहता है बड़ी बड़ी थे उनके पास, अफला यंदुरूना इलल इबिल, ऊंट, कौन सा, क्या ऊंट की तरफ नहीं देखते हो, क्या आसमान की तरफ नहीं देखते हो, क्या पहाड़ की तरफ नहीं देखते हो, क्या जमीन की तरफ नहीं देखते हो, बस यही। इसके बावजूद ईमान हमारे से और तुम्हारे से करोड़ों ज्यादा मजबूत उनका ईमान, और सुकून अमन अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद। वो जमाना सबसे बेहतर, सहाबा का जमाना, तबीईन का। जैसे जैसे ये आगे की तरफ जाएगा, कयामत की तरफ जाएगा, फितने और बढ़ेंगे। अब जहन में रखकर चलें इसे। तीसरी चीज, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अलामतें बयान फरमाई हैं, दुश्मनों का मुसलमानों पर तसल्लुत होगा। आप में से 90% लोग यह हदीस जानते हैं मगर भूलकर जिंदगी गुजारना चाहते हैं। अल्लाह के रसूल ने जो कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद रखो यह होके रहेगा, कोई रोक नहीं सकता इसको। अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भूखा आदमी खाने की बर्तन पे जैसे लपकेगा, भूखा आदमी खाने की बर्तन पे जैसे लपकेगा, दुश्मनान इस्लाम मुसलमानों पर वैसे ही लपकेंगे। सुभान अल्लाह जी, वो फायदा उठाएगा, फिर वो फायदा उठाएगा, ये दबाएगा, फिर वो मारेगा। जैसे सहाबा ने पूछा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, मैं आपसे पूछता हूं, ये हालत है आज, ये हालत है मेरे भाई? अरे इमाम पूछे तो बोल सकते हैं जी, क्या भाई तुमने नमाज पढ़ी? इब्ने मसूद थे, दरवाजे पे खड़े हुए थे, अल्लाह के रसूल ने जुमा के खुतबे में पूछा, कहा नहीं पढ़ी, कहा पढ़ो, वहीं खड़े हो गए, नमाज पढ़ने लगे जुमा के अंदर। सुभान अल्लाह, क्या तुमने नमाज पढ़ी? आके बैठ गए, जुमा में आके बैठ गए। तो अल्लाह के रसूल ने सवाल किया, क्या भाई तुमने नमाज पढ़ी? नहीं तो खड़ो पढ़ो, पूछ सकते हैं, खतीब पूछ सकता है। सुभान अल्लाह, ये दौर भी हम देख रहे हैं। कौन सी चीजें, सलाम के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है, इन्ना मिन अशराति सा, क़यामत की अलामतों में से यह अलामत है, अन युसल्लिम अर्रजुल अला अर्रजुल ला युसल्लिमु अलैहि इल्ला लिलमारिफा, हर एक को आदमी सलाम नहीं करेगा, हर एक को आदमी सलाम नहीं करेगा, आदमी अपने लेवल के लोगों को ही सलाम करेगा। सुभान अल्लाह, हां कुछ लोग हैं कुरान और हदीस पर अल्लाह के नेक बंदे अमल करने वाले कर लेते हैं, मगर ये मेजॉरिटी, अक्सरियत नहीं है आज, अक्सरियत नहीं है,
मालदार लोग, पढ़े लिखे लोग, उसमें से कुछ दीनदार हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आटे में नमक के बराबर दीनदार हैं, वरना ये अल्लाह के रसूल की हदीस सही है, सलाम भी खास हो जाएगा। क्या चीज? सलाम भी खास हो जाएगा। हर एक को आदमी सलाम नहीं करेगा, शादी में हजार आदमी मौजूद हैं, लेकिन आदमी गिने चुने दस आदमियों को सलाम करता है जो उसकी पहचान के हैं, उसके लेवल के हैं, पहचान भी नहीं। क्या चीज? उसके लेवल के हैं। ये नबी ने पहले कह दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलाम तक खास हो जाएगा। छोटी छोटी अलामतें, उसमें से एक अलामत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुर्ब कयामत की बयान फरमाई, लौंडी आका को जन्म देगी। आप में कई बार आपने यह हदीस सुनी है, सुभान अल्लाह, लौंडी आका को जन्म देगी। हजरत जिब्राइल ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कयामत कब आएगी? कौन पूछ रहे हैं? जिब्राइल पूछ रहे हैं नबी से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये पूरे जुमा में है नहीं, अरबी का एक लफ्ज यहां से लेके उठो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, मल मसूल अनहा बि आलम मिन असाइल। अगर याद रखो, दोनों आदमी किसी को नहीं जानते तो ये बोल सकते हैं आप, दोनों भी नहीं जानते, पूछने वाला भी नहीं जानता और जिससे पूछा जा रहा है वो भी अगर कोई चीज नहीं जानता है, अरबी जबान का ये लफ्ज आप बोल सकते हैं, मल मसूल अनहा बि आलम मिन असाइल। उर्दू में माना इसका होता है, नबी जिब्राइल को जवाब दे रहे हैं, जिससे पूछा जा रहा है वो पूछने वाले से ज्यादा नहीं जानता है। तर्जमा क्या है? जिससे पूछा जा रहा है वो पूछने वाले से ज्यादा नहीं जानता। कोई भी चीज जिंदगी के किसी भी मरहले में आप इतना टुकड़ा भी जहन में रख लो, मल मसूल अनहा बि आलम मिन असाइल, जिससे पूछा जा रहा है वो साइल से ज्यादा नहीं जानता है। हां, कुछ अलामतें हैं, अगर ये अलामतें आ जाएं, नबी जिब्राइल से कह रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो समझ लो कि कयामत करीब है। उसमें से कई अलामतें आज मैं देख रहा हूं, सुभान अल्लाह, लोग जिनके पैरों में चप्पल नहीं, नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सर पे कपड़ा नहीं, ऐसे लोग जो मुआशरे के अंदर नीचे समझे जाते हैं, ये लोग बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाएंगे, बड़ी बड़े टावर बनाएंगे, बिल्डिंग का लफ छोटा हो जाएगा आज नहीं, बड़े बड़े टावर बनाएंगे और एक दूसरे पे फखर करेंगे, सुभान अल्लाह, ये मेरा टावर है, ये मेरा लैंडमार्क है, तुम्हारा टावर है। ये हालत अगर तुम देख लो तो समझो कयामत करीब है। अल्लाहु अकबर, किसमें फखर होगा जी? कौन है? परसों एक हफ्ते के अंदर एक साहब मिले, बोले बेंगलुरु की एक बहुत बड़ी कंपनी है कंस्ट्रक्शन की, करोड़ों टन ओवर है, मगर उसका जो ओनर है छठवीं क्लास पास है। कितना जी? हज के लिए मेरे पास आए थे, उन्होंने कहा उसका जो ओनर है सिक्स पास है। और एक नाम उन्होंने लिया, वो आदमी जिसके पास कभी किसी पहनने के लिए कपड़े नहीं, चप्पल नहीं, सर पे टोपी नहीं, आज जो बेंगलुरु के बहुत बड़े कंस्ट्रक्शन कंपनी का मालिक है। मेरे रसूल ने जो कहा हम ईमान लेकर आते हैं, तस्दीक करते हैं, नबी ने जो कहा वो सच है, अल्लाह के रसूल ने जो कहा। और एक अहम चीज है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह मुझे बचाए, अल्लाह आपको बचाए। जहन में रखो इसे, उस वक्त तक कयामत कायम नहीं होगी जब तक के लोग मस्जिदों के बनाने में फख्र नहीं करेंगे। कहां फख्र होगा? कहां फख्र होगा? لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس, उस वक्त तक कयामत कायम नहीं होगी यहां तक के लोग फख्र करेंगे। किसमें? तामीर मसाजिद में, मसाजिद के बनाने में, सुभान अल्लाह। आज वो भी मैं देख रहा हूं, क्या झूमर है उस मस्जिद का। मस्जिद तो छोड़ो, लोग झूमर की तारीफ करते हुए थकते नहीं हैं, क्या मस्जिद है, सुभान अल्लाह। मैं आपसे कहता हूं, मस्जिद बनाना हमारा काम है, जितनी सादी बना सकते हैं उतनी सादी बनाइए, जितना कम खर्च कर सकते हैं उतना कम खर्च कीजिए। अल्लाह ताला अगर चाहता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मौका दिया, 11 किलोमीटर का जो अहद का पहाड़ है, लंबाई चौड़ाई सब मिलाकर उलमा कहते हैं 11 किलोमीटर है, कहा इसे सोने का बना देते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं किया। नबी करीम सल्लम चाहते मस्जिद नबवी को सोने के ईंटों से बना सकते थे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, खजूर के पत्ते ऊपर और नीचे कंकरियां, धूप पड़ती है तो कंकरी गर्म हो जाते हैं, बारिश पड़ता है तो नीचे कीचड़ नजर आता है। ताखिरात की अलामत यह बयान की गई, नबी के जमाने में ताखिरात हुई, अलामत यह बयान की गई, फजर की नमाज अल्लाह के रसूल पढ़ रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सजदा कर रहे तो यहां पर कीचड़ लगा हुआ है, मस्जिद में सजदा कर रहे हैं
वो पानी गिरकर मिट्टी के अंदर पानी मिलकर अल्लाह के नबी के पेशानी पर मिट्टी लगी हुई है, कीचड़ लगा हुआ है, ये नबी की मस्जिद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मगर आज भी जाओ, अल्हम्दुलिल्लाह अब जाओ, अल्लाह मौका दे अब जाओ, वहां एक दरवाजा है, उसका नाम है बाब जिब्राइल। क्या नाम? उस मस्जिद में जिब्राइल आते थे, उस मस्जिद में जिब्राइल आते थे और आने का एक दरवाजा था। आज भी वहां पर लिखा हुआ है बाबू जिब्राइल, ये जिब्राइल का दरवाजा है। उस मस्जिद के अंदर कौन नमाज पढ़ते थे? अल्लाहु अकबर। मस्जिदें दीवारों से नहीं होती, मस्जिदें झूमरों से नहीं बनती, मस्जिदें मुसल्लियों से बनती हैं, तौहीद से बनती हैं, अल्लाह की इबादत से बनती हैं, अल्लाह के खौफ और खशियत से बनती हैं। यही अल्लाह के नबी ने कहा है सल्लल्लाहु, अल्लाह के रसूल बैठे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक आदमी मस्जिद में अंदर आकर, मस्जिद के अंदर आकर पेशाब कर रहा है। कहां पर? कहां पर? मस्जिद के अंदर। यह हाल समझ लीजिए, मस्जिद के अंदर आके पेशाब कर रहा है। आपने कितनी बार वो हदीस सुनी होगी, सहाबा जूते चप्पल जो हाथ में आया निकाल लिए जी, और उसे मारने के लिए दौड़े। अल्लाह के नबी ने फरमाया छोड़ो उसको, उसको पूरा पेशाब करने दो। क्या कहा? मस्जिद में कर रहा है वो, अंदर कर रहा है, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं उसे पूरा करने दो। अहरिकू आला बौलिही अलमा, ये नबी का लफ्ज है। पेशाब करके जाने के बाद एक बाल्टी में पानी लेकर आओ, बोल, और उसके ऊपर डाल दो। पानी डालने से वो जगह मिट्टी की जगह थी, पानी डालने से वो जगह साफ हो जाएगी। उसके बाद उसे मेरे पास लेकर आओ। वो बद्दू था वो आदमी, शहर का रहने वाला नहीं, खरिये का रहने वाला था। अल्लाह के रसूल ने उसे करीब किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कहा, याद रखो मेरे भाई, अल्लाह की जो मस्जिदें हैं वो इसलिए नहीं कि वहां पेशाब किया जाए। बहुत सारे उलमा कहते हैं मस्जिदों में टॉयलेट भी नहीं रखना चाहिए। इस हदीस को सामने रखकर क्या बोलते हैं? वो भी घर से करके आए हैं लोग, यहां पर वजू खाना, वजू भी घर से करके आए, यही मसनून है। टॉयलेट भी घर से करके आए, वजू भी घर से करके आए, बस शुरू हो गया है हमारे पास एक सिलसिला, और वो सिलसिला चला जा रहा है। हमारे इस साउथ इंडिया के एक अच्छे आलिम शेख अनीसुर रहमान साहब मदनी हफीजहुल्ला, अल्लाह उनको और उम्र अता फरमाए, सेहत अता फरमाए, शेख बाकायदा कहते हैं मसाजिद के अंदर जहां तक हो सके, इसलिए कि नबी ने कहा ये पेशाब की जगह नहीं है। क्या लफ्ज है, सुभान अल्लाह। कितने लोग सिर्फ पेशाब करके फौरन भागते हैं, सिर्फ पेशाब करके, वो भी ऐसा आते हैं कोई देख ना ले, पेशाब करे और भाग गए। ये पेशाब की जगह नहीं है, मस्जिद अल्लाह के जिक्र की जगह है, नबी ने यह कहा। कुरान की तिलावत की जगह है, यह नमाज की जगह है, तुम इसको इसके लिए रखो। बड़े अच्छे अंदाज में समझाया सुभान अल्लाह। उसको सुनने के बाद उस बद्दू ने कहा था, अल्लाह तबारक व ताला आपको बेहतरीन उस्ताद बनाया है, आपसे बेहतर टीचर मैंने दुनिया में नहीं देखा, सुभान अल्लाह। बहरहाल जो अलामतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं, तकरीबन अलामतें आज हम देख रहे हैं। अगर कोई चीज हमारे खिलाफ हो रही है, परेशान मत होइए। इस आयत का दूसरा टुकड़ा, इस पे अल्लाह के लिए गौर कीजिए, इसी पे हम अपना जुमा को इंशाल्लाह फोकस करते हैं और जुमा को इसी पर हम खत्म करते हैं। ये देखने के बावजूद भी नबी करीम कुरान मजीद में अल्लाह का फरमान है, इतना होने के बावजूद भी बजाय इसके कि इंसान अल्लाह के करीब होता, हराम को छोड़ता, इबादतों के करीब होता, इंसान गफलत में पड़कर रमजान में, माशाल्लाह जुमा रमजान के अंदर नमाज के बारे में बोलने की जरूरत ही नहीं है, इतने नमाजी हैं, और पक्के नमाजी पीछे हो जाते हैं, कच्चे नमाजी सामने आ जाते हैं। रमजान की यह हालत है, पहली सफ में नमाज पढ़ने वाले को अक्सर मौका नहीं मिलता। यहां का मुझे इल्म नहीं है, जहां मैं जुमा पढ़ाता हूं ज्यादातर और जहां मैं फजर पढ़ाता हूं ज्यादातर, बेचारे जो हमेशा पहली दूसरी सफों में होते हैं जगह ही नहीं मिलती, ऊपर चले जाते हैं, सारा फ्लोर भरा हुआ है। अब तो मेरे भाई कम से कम देखो, दुश्मनों के तसल्लुत को देखो, मस्जिदों की हदीस को देखो, और एक लफ्ज जहन से उतर जाएगा, अल्लाह तबारक व ताला हमें उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। मैंने कहा मगर मैंने उसकी शरह तुम्हारे सामने नहीं की, उसी जिब्राइल और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू में एक लफ्ज है, आका को लौंडी जन्म देगी, सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये जब तुम देखो समझ लो कि क़यामत बहुत करीब आ चुकी है। उलमा ने इसकी शरह इस हदीस के ऐसे बयान फरमाई है कि बच्चे जो हैं आने वाले क़यामत के करीब करीब बच्चे आका की तरह हो जाएंगे और माँ बाप लौंडी की तरह हो जाएंगे।
जी समझिए मेरे बात, मेरी बात समझे आप। बच्चे आका की तरह रहेंगे, माँ बाप लौंडी की तरह रहेंगे, कौन सी बात बच्चे को अच्छी लगेगी, कौन सी बात से बच्चा बिगड़ जाएगा, क्या पकाएंगे तो बच्चे को अच्छा लगेगा, क्या नहीं पकाएंगे तो बच्चा खराब हो जाएगा, सोच सोच कर जैसे एक बड़े बादशाह के सामने बात करते हैं, माँ बाप बच्चों से बात करेंगे। ये मैंने देखा है, तुम शायद कौन सी दुनिया में जीते हो नहीं मालूम, मैंने तो देखा है। अपने दवाई को बोलने के लिए भी 10 बार सोचते हैं माँ बाप, इसका मूड अच्छा है क्या, ये गुस्से में तो नहीं है, कैसे मूड में ये आया है, ये सोचकर माँ बाप बच्चों के सामने अपनी दवाई की भी बात रखते हैं। मैंने देखा है कई मुसलमानों के अहले हदीसों के घरों में, मैंने देखा है डर डर के माँ बाप पूछते हैं। एक वालिद ने मुझसे फजर की नमाज के बाद, जब मैं रहमानी में इमाम था, मुझे कहा कि मेरे छोटे बेटे से बोलो कि मुझे एक इंजेक्शन की जरूरत है। जी इंतकाल हो गया, मैंने ही जनाजे की नमाज पढ़ाई उनकी, मैं ही गवाह हूं उसका। मेरे छोटे बेटे से कहो मुझे एक इंजेक्शन की जरूरत है, 30 पर 4,000 उसकी कीमत है, मेरे बहुत सारे बच्चे हैं मगर कोई भी इसे दिलाने के लिए तैयार नहीं है। आप मेरे छोटे बच्चे से कहो वो दिला सकता है, मैं कहने से पहले वो दुनिया से चले गए। जी मैं खुद अल्लाह गवाह है, मैं खुद जनाजे की नमाज उनकी पढ़ाया हूं। ये मां बाप की हालत आ जाएगी, आज है ये हालत मेरे भाई। इन अलामतों को देखने के बाद मुझे और आपको करना क्या है, गफलत छोड़ना है। क्या करना है, गफलत छोड़ना है। अल्लाह ने जिस चीज के लिए आपको और मुझे पैदा किया है उस चीज के ऊपर तवज्जो दो। मदीने में मैं बैठा हूं, मदीने के अंदर एक शेख ने मुझसे सवाल किया तुम्हारा नाम क्या है, मैंने अपना नाम बताया, मेरे साथ 5-6 लोग बैठे थे, सबसे सेम सवाल किया तुम्हारे वालिद का नाम क्या है, हमने वालिद का नाम बताया, वालिद के वालिद का नाम क्या है, दादा का नाम, हमने दादा का नाम बयान किया, दादा के वालिद का नाम क्या है। सुभान अल्लाह, मैं 5 जनरेशन तक याद रखा हूं, मैं अकेला जवाब दिया, बाकी 4 खामोश बढ़ गए। दादा तक ठीक है, दादा के ऊपर नहीं मालूम है हमको। अक्सर लोग अपने आप पर जोर डालो, कई लोगों को नाना का भी मालूम नहीं है नाम, दादा का भी ढंग से मालूम नहीं है, दादा के ऊपर हम खामोश बढ़ गए। 30 पर 3 साल से वो मस्जिद नबवी के अंदर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। कहां पर, अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद नबवी के इमाम से भी उन्होंने मुलाकात कराई, अल्लाह उनको जजाय खैर अता फरमाए। उन्होंने हमसे सवाल किया दादा के अब्बा का नाम क्या है, अरे तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी औलाद तुम्हारा नाम भी याद नहीं रखेगी। सुभान अल्लाह, तुम्हें याद नहीं है, तुम्हें दादा का, दादा के वालिद का नाम याद नहीं है, क्या गारंटी है तुम जिसके लिए मेहनत कर रहे हो, जिसके लिए हराम और हलाल की तमीज के बगैर ये दुनिया कमा रहे हो, क्या गारंटी है तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारा नाम तक दुनिया याद नहीं रखेगी। अल्लाह अकबर। और गवाह हम बन गए, गवाह कौन बन गए, हम मस्जिद नबवी के अंदर गवाह बन गए। मेरे 5 साथियों में 4 को नाम मालूम नहीं है, दादा के वालिद का नाम नहीं मालूम है। ऐसी दुनिया जिसके लिए इतनी मेहनत हम कर रहे हैं और कुछ नहीं देख रहे, ना इबादतें ना नमाजें ना हलाल ना हराम ना वालिदैन की खिदमत ना उम्मत की खिदमत ना मुसलमानों का दर्द, ये सब छोड़कर जिसको हम कमा रहे हैं जाने के बाद हमारा नाम भी लोग याद नहीं रखेंगे। ऐसी दुनिया के पीछे पड़कर अल्लाह की इबादत को अल्लाह के लिए गारत ना करो, गफलत की जिंदगी से जरा बाहर आ जाओ। अलामतें क्या है, मैं कैसे समझूं मेरे अंदर गफलत पाई जाती है, कुछ अलामतें मैं कहता हूं, अगर ये मेरे अंदर और आपके अंदर आए इसे दूर करने की इंशाल्लाह कोशिश करो। सबसे पहली अलामत, उलमाए कराम ने गफलत की जो बयान किए अलामतें बोलूंगा, कम से कम आज जागने की कोशिश करो इंशाल्लाह। फजर की अजान बंद है, जब तक अजान हो रही थी, मतलब अजान तो हो रही है मगर लाउड स्पीकर में नहीं हो रही है, सुभान अल्लाह। और जरा गलत इस्तेमाल भी होता था इसका, इसकी उतनी जरूरत नहीं थी, 10 मिनट आए, 15 मिनट आए, 50 मिनट आए, इसकी जरूरत नहीं थी, इसकी हमें जरूरत नहीं थी। 3 मिनट 4 मिनट की जो अजान होती थी उसको भी बंद किया गया है, हिजाब को बंद किया गया है, और एक लिस्ट है उनके पास, आप अगर गफलत में बैठे हैं जागो, अल्लाह के लिए जागो। 100 साल से जगा रहे हैं, कितने साल से, 100 साल पहले अल्लामा इकबाल ने, डॉक्टर इकबाल ने यह शेर कहा, वतन की फिक्र करना दा मुसीबत आने वाली है, ये उनका शेर 100 साल पुराना है, वतन की फिक्र करना दा मुसीबत आने वाली है। और एक जगह पे ये भी कहते हैं तेरे बर्बादी के चर्चे हैं आसमानों में, तुम्हारे खिलाफ मीटिंगें हो रही हैं, चर्चे हो रहे हैं, मशोरे हो रहे हैं,
पास कानून पास हो रहे, अभी भी जुमा में बैठ के सोते हैं मुसलमान। कैसी गफलत है मुसलमानों की, अल्लाह के फरिश्ते बैठकर जुमा सुनते हैं और मुसलमान जुमा में बैठ के सोता है। कहां से हम लोग आगे बढ़ेंगे मेरे भाई? सोब उठाकर उलमा की गलतियां, अमीर लोगों की गलतियां, फलां की गलतियां, कब्र में जाओगे ना तो ये उजुर नहीं चलेगा, ये उजुर नहीं, तुम्हें खुद जवाब देना पड़ेगा। गफलत से अपने आप को जगाने की कोशिश करो अल्लाह के लिए, जागोगे तो अल्लाह इंशाल्लाह आगे बढ़ाएगा, उठोगे तो अल्लाह आगे बढ़ाएगा इंशाल्लाह तबारक व तआला। क्या असबाब हैं? अगर देखो ये मेरे अंदर है, समझ लो मैं गाफिल इंसान हूं, मेरे अंदर गफलत पाई जाती है, और जिसमें गफलत पाई जाती है कुरानी मजीद ने कहा वो इंसान जानवर से बदतर है, वो इंसान जानवर से बदतर है। मैं नहीं, कुरान का लफ्ज है, सुभान अल्लाह। लहुम कुलूब ला यफकहूना बिहा, इनको दिल है समझते नहीं, व लहुम आयुन ला युबसिरूना बिहा, आंख है मगर देखते नहीं, व लहुम आदन ला यस्मऊना बिहा, कान है मगर सुनते नहीं, उलाइका कल अनाम, अल्लाह का लफ्ज है, ये जानवरों की तरह हैं, ये जानवरों की तरह हैं। नहीं नहीं, फिर अल्लाह कहता नहीं, बल हुम मदल, ये जानवरों से ज्यादा बदतर हैं। अल्लाह अकबर, किसने कहा ये? उलाइका हुमुल गाफिलून, आखिरी टुकड़ा है इस आयत का, ये गाफिल लोग हैं, गफलत हैं। कुरान की आयत पढ़ो, हदीस पढ़ो, रमजान गुजर जाए, बकरीद गुजर जाए, ये अपनी गफलत से नहीं जागेंगे। बहुत सारे मुसलमान, फारसी जबान में एक मुहावरा है, सुभान अल्लाह, सुल्तान पिदर बुवद। एक जमाने में मदरसों में फारसी पढ़ाई जाती थी, मुझे भी पढ़ाई गई है, जी हाँ मुझे भी फारसी पढ़ाई गई है, सुल्तान पिदर बुवद। हमारे माँ बाप जो थे वो सुल्तान थे, इसमें हम जी रहे हैं आज, हमने यहां हजार साल रोल किया है, कौन है जो हमें आके हटा देगा? सुभान अल्लाह, ऐसी गफलत। आज हर हिंदुस्तानी हिंदी बोलने वाला हो या उर्दू बोलने वाला हो, एक मिसाल देता है, हुनूस दिल्ली, हुनूस दिल्ली दूरस्त, हुनूस दिल्ली अभी दिल्ली दूर है। ऐसी गफलत हमारे लोगों ने गुजारी है इस मुल्क के अंदर। भाई निकल चुकी है फौज, आ रही है मारने के लिए, अभी कहां है? अभी पंजाब में है, अभी दिल्ली दूर है। अभी फौज कहां है? आधे रास्ते में आ चुकी है, अभी दिल्ली दूर है, अभी दिल्ली के करीब आ चुकी है, अभी मेरा महल दूर है, अभी महल के दरवाजे पर है, मेरा कमरा दूर है, पकड़ कर गए उसको, जी एक मिसाल बन गई वो, हुनूस दिल्ली। आप ऐसा मत कीजिए अल्लाह के लिए, आप उठिएगा। इन अलामतों को उलमा ने बड़ी अहमियत से लिखा है। पहली चीज है, अगर नमाजों में सुस्ती हो रही है, दिल से नमाज नहीं पढ़ी जा रही है, समझ लो मेरे अंदर गफलत पाई जाती है। ये रमजान भी गुजर गया, मुझे इससे कोई खास फायदा नहीं हुआ, आज भी मैं गाफिल इंसान हूं, मेरा शुमार गाफिलों में हो रहा है। नमाज में अगर दिलचस्पी नहीं, याद रखो अच्छे से, इब्न उसैमीन रहिमहुल्ला कहते हैं, अगर किसी को कुरान सुनने में मजा नहीं आ रहा है, कुरान सुनने में मजा नहीं आ रहा है, समझ लो उसके सीने के अंदर निफाक पाया जाता है, जो कुरान सुनने से मना कर रहा है। अल्लाह अकबर, कितने लोग हैं भाई, आप करो भी कैसेट बस बंद कर डालो भी बस, कुरान सुनने में नहीं मजा आ रहा है, इबादत करने में अगर सुस्ती हो रही है, समझ लो हमारे अंदर गफलत पाई जाती है। अल्लाह इस गफलत को दूर फरमाए, और खास तौर से इस जुमा के मिंबर से मैं अल्लाह से दुआ करता हूं, फजर की नमाज अल्लाह तबारक व तआला बाजमात पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। क्या था मंजर सुभान अल्लाह, रमजानुल मुबारक में क्या मंजर था रमजान के अंदर, और आज का मंजर क्या है? एक सफ भी नहीं हो रही कुछ मस्जिदों में, आधी आधी सफे चल रही हैं, आधी सफे पौनी सफे, जिस मस्जिद के अंदर सारी मस्जिद भर जाया करती थी। अल्लाह हमें गफलत से बचाए, ये पहली चीज है। दूसरी चीज, अगर ये चीज पाई जा रही है, समझ लो मेरे और तुम्हारे अंदर गफलत पाई जाती है। सोना नहीं, जाग कर सुनो इसे, आज शायद 5 मिनट लीगली बढ़ाए गए हैं, मेरे पास हैं 5 मिनट, इसलिए मैं कहूंगा नहीं कि मैं 5 मिनट ले रहा हूं, 1:15 तक मुझे जुमा देने का हक आज हासिल है अल्हम्दुलिल्लाह, तभी मैं खत्म करूंगा। दूसरी बात, गुनाह करने के बाद अगर गुनाह को आदमी छोटा समझ ले, कुछ भी नहीं किया मैंने, समझ लो हमारे अंदर गफलत पाई जाती है। गुनाह होने के बाद अगर आदमी को लगे कि मैंने गलती की है, आदमी में शर्मिंदगी नहीं आए, एक लफ्ज में मैं कहूं आदमी पानी पानी ना हो जाए, मेरे से गलती हो गई है, समझ लो हमने गुनाह को छोटा समझा है, और जो गुनाह को छोटा समझने की आदत है, समझ लो मेरे अंदर क्या पाई जाती है? गफलत पाई जाती है। सुभान अल्लाह, कितने नौजवान हैं, आप लोग रिकॉर्ड करते हैं इसलिए बोल रहा हूं मैं,
कितने नौजवान हैं सुभान अल्लाह, फिल्में देखने के बाद अपने दोस्तों के साथ बैठकर उस फिल्म को शेयर भी करते हैं, बहुत अच्छा है तू भी जाको देख। कैसी तबलीग हो रही है, तबलीग होती ना इसकी भी तबलीग हो रही है, बहुत अच्छा है, मैंने 4 बार देखा है, मैंने 5 मरतबा देखा है। गुनाह करने के बाद एहसास तक इसको नहीं है कि मैंने बेहयाई का काम किया है, मैंने बेशर्मी का काम किया है, दोस्तों के साथ बैठकर उसे शेयर करता है। कहीं भी मस्जिद के बाहर खड़ा है मोबाइल खोल के खड़ा है, मदरसे के बाहर मोबाइल खोल के खड़ा है, दुकान के बाहर मोबाइल खोल के खड़ा है, घर के बाहर मोबाइल खोल के खड़ा है। अगर दुनिया डूब भी जाए इसका मोबाइल इसके हाथ से नहीं जाएगा। अल्लाह इस गफलत से हमारे नौजवानों को बचाए। ठीक है, दुआ करो जी, अल्लाह से दुआ करो। दूसरी चीज है हदीस, अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाई, वक्त हमारे पास सिर्फ 5 मिनट हैं, सुन लीजिए हदीस फिर भी। इनल मोमिन यरा दुनूबहु, मोमिन कभी भी अपने गुनाहों को ऐसा देखता है, का अन्नहु कायदुन तहत जबल, गोया कि वो एक पहाड़ के नीचे बैठा है। अब जब उससे गुनाह होता है तो मोमिन में एहसास कैसा होता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है, अय्यका अलैह, उसे ऐसा लगता है कि यह पहाड़ उस पर गिर जाएगा। कैसा एहसास होता है, एहसास कैसा होता है भाई, एहसास कैसे होता है, पहाड़ गिरने के बराबर सोचता है वो, मेरे से ये गलती कैसे हो गई। मैंने कई बार कहा, इससे पहले यहां रिपीट नहीं करना चाहता मैं, दुनिया में नहीं जन्नत में एक गलती हुई आदम अलैहिस्सलाम से, और एहसास कयामत तक बाकी है। कहां तक, सारे लोग मिलकर आदम से कहेंगे आप सिफारिश कीजिए, कहेंगे नहीं मुझसे गलती हुई है, एहसास वहां तक है। अल्लाह ये एहसास हमारे अंदर पैदा फरमाई है। दूसरी अलामत उलमा ने बयान फरमाई है, गुनाहों को छोटा समझना। तीसरी बड़ी अहम अलामत है, वक्त को जाया करना। किस चीज को, याद रख लो एक अहम चीज, इस मेंबर से कहता हूं, अगर आप वक्त को जाया करेंगे, नौजवान बच्चे खास तौर से, वक्त आपको जाया कर देगा। अगर आप वक्त को जाया करेंगे, वक्त आपको जाया कर देगा। मुसलमानों ने बहुत वक्त अल्लाह ने दिया, अल्लाह अकबर, हजारों साल सुबहान अल्लाह, या सैकड़ों साल, हजार बड़ा लफ्ज हो जाएगा, सैकड़ों साल अल्लाह ने दिए, 100-200 नहीं, अल्लाह ने हजार साल अल्लाह अकबर मुसलमानों को दिया, वक्त जाया किया इन्होंने। किस पर, 22,000 मजदूर 20 साल काम करके एक इमारत खड़ा करते हैं, कितने मजदूर 20 पर 2000 मजदूर 22,000 मजदूर 20 साल मेहनत करते हैं तो ताजमहल खड़ा होता है, और उस पर भी कंट्रोवर्सी जी, उस पर भी, और बनाया किस पे जा रहा है, यह कब्र के ऊपर, कहां बनाया जा रहा है, यह कब्र के ऊपर। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी की भी कब्र एक बालिश के ऊपर नहीं हो सकती, और यहां जनाब 20 साल यह कब्र के ऊपर इमारत बना रहे हैं और 22,000 लोगों को लेकर बना रहे हैं। तो आज हम ऊपर जाएंगे, नीचे जाएंगे हम लोग, नतीजा वहां का है, आजकल का नतीजा नहीं है जो हम भुगत रहे हैं, सदियों से की गई गलतियों को आज हम भुगत रहे हैं। मेरे भाई वक्त जाया मत करो अल्लाह के लिए, मेरे नौजवान साथियों, अगर कहीं वक्त जाया हो रहा है और हमें एहसास नहीं हो रहा है कि मेरा वक्त जाया हो रहा है, मेरे अंदर गफलत पाई जाती है। आखिरी बात सुभान अल्लाह जो उलमा इकराम ने बयान फरमाई है, गुनाहों से मोहब्बत, वही बात हो गई सेकंड और आखिरी बात तकरीबन, ये चीजें अगर हमारे अंदर पाई जाती हैं समझ लो हमारे अंदर गफलत पाई जाती है। आखिर में, मेरे जुमा के आखिर में खुलासा आपके अंदर बोलकर मैं ये जुमा को मैं इंशाल्लाह खत्म कर लूंगा। आप में से हर आदमी चाहता है अगर मेरे अंदर गफलत पाई जाती, अगर क्या है, पाई जाती है, पाई जाती है, नहीं पाई जाती, अरे भाई पाई जाती है, नहीं पाई जाती है। इमाम बुखारी ने इब्ने अबी मुलैका का कौल जिक्र किया, इमाम बुखारी ने, इब्ने अबी मुलैका कहते हैं 30 सहाबा से मैं मिला, कितने सहाबा से, 30 सहाबा से मेरी मुलाकात हुई, हर सहाबी ये कहते थे कि मैं मुनाफिक हूं, सुभान अल्लाह, डर है उनको, किसका, मेरे अंदर निफाक का डर है, हर एक को डर है कि मेरे अंदर यह गलती पाई जाती है। मैं और आप ये सोचें कि हमारे अंदर गफलत पाई जाती है, जा रही है, अल्लाह इस गफलत को दूर फरमाए, अल्लाह मुसलमानों से गफलत को दूर फरमाए, अल्लाह जागने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ हदीसें बयान फरमाई हैं, ये इलाज है, ये करेंगे तो इंशाल्लाह कभी हमारा नाम गाफिल लोगों में नहीं आएगा। अगर गफलत भी है, अल्लाह गफलत को हमसे इंशाल्लाह दूर कर देगा। अल्लाह के नबी ने जो कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे पहले दुआ करें इंशाल्लाह अल्लाह ताला से, अल्लाह अगर गफलत मेरे अंदर पाई जाती है, मेरी औलाद में पाई जाती है,
अल्लाह मुसलमानों में पाई जाती है। अल्लाह मुसलमानों को, मुझे, हमारी नस्लों को अल्लाह गफलत से बचाए, पहला काम इंशाल्लाह, जहन में रखो इसे इंशाल्लाह, पहला काम। दूसरा काम, मन हाफद, इब्ने खुज़ैमा की हदीस है, मन हाफद अला हाउलाए सलावात अल मक्तूबात लम यक्तब मिनल गाफिलीन, अल्लाह के रसूल का लफ्ज है, कभी गलत नहीं हो सकता मेरे भाई, ये आदमी कभी गफलत वालों में नहीं हो सकता, नबी कह रहे हैं, ये आदमी कभी गफलत वालों में नहीं हो सकता, अल्लाह इसके अंदर से गफलत को दूर करेगा अगर ये काम करेगा। क्या करना है, क्या करेंगे तो गफलत दूर होगी। सेकंड नंबर पर, मन हाफद अला हाउलाए सलावातिल मक्तूबात, जो भी आदमी पांच वक्त की जो फर्ज नमाज है अगर कंटिन्यू पढ़ेगा, लगातार पढ़ेगा, उसकी हिफाजत करेगा, सुभान अल्लाह, क्या लफ्ज है हदीस में, क्या लफ्ज है, हिफाजत करेगा, सुभान अल्लाह। अभी मैं फलान जगह पे जा रहा हूं, वहां जोहर का टाइम हो जाएगा, उधर मस्जिद है क्या, कहां मस्जिद, पहले से प्लान करो, पहले से प्लान करो, अव्वल वक्त में नमाज पढ़ लो, नमाज को आखिर तक मत लेकर जाओ, सूरज गुरूब होने तक असर की नमाज को मत लेकर जाओ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया मुनाफिक है जो आखिर में पढ़ता है असर की नमाज को, नहीं, हम हिफाजत करेंगे नमाजों की इंशाल्लाह, पहले वक्त में जैसे ही खड़ो देखो तुम्हारा साया अगर तुम्हारे बराबर हो गया है, समझ लो असर की नमाज का टाइम शुरू हो गया, किसी घड़ी को देखने की जरूरत नहीं, किसी जगह पूछने की जरूरत नहीं, हदीस का जो लफ्ज आता है, खड़े हो जाओ, धूप में खड़े हो जाओ, तुम्हारी छाओं को देखो, तुम्हारे साये को देखो, अगर तुम्हारे हाइट से ज्यादा हो जा रहा है वहां से असर का टाइम शुरू हो गया, जैसे ही असर का टाइम शुरू होता है अब फौरन असर की नमाज पढ़ने की कोशिश करो, इबादतों के अंदर आगे बढ़ो, कभी इंशाअल्लाह ताला हमारा नाम गाफिलीन में नहीं आएगा, अगर आ भी गया है अल्लाह हटाएगा इंशाअल्लाह। दो बातें हुई, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। तीसरी बात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला इस हदीस के रावी हैं, मन कामा बिअशरी आयतिन लम युक्तब मिनल गाफिलीन व मन कामा बिमिअति आयत कुतिबा मिनल कानितीन। सुभान अल्लाह, तहज्जुद हमने पढ़ा है एक महीना, पढ़ा ही नहीं, एक महीना हमने तहज्जुद पढ़ी है और उसके बाद हमने उसे छोड़ दिया है, उसे बाकी रखो इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह के नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कोई क़ियामुल लैल में खड़े होकर नमाज पढ़ रहा है, क़ियामुल लैल कर रहा है, तहज्जुद पढ़ रहा है, 10 आयतें पढ़ता, कितनी बोलो ना, 10 आयतें आप अगर तहज्जुद में पढ़ते हैं उसमें क़ियाम करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला हमारा नाम कभी गफलत वालों में नहीं लिखेगा। तहज्जुद की पाबंदी करें इंशाअल्लाह, भले दो रकत हो, भले दो रकत हो, सारे आठ रकत पढ़ने की अगर अल्लाह ने मौका दिया पढ़िएगा जरूर इंशाअल्लाह, अगर मौका नहीं मिल रहा है कम से कम दो रकत पढ़ो इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह मौका दे रहा है चार रकत पढ़ो, अगर और मौका मिल रहा है छह रकत पढ़ो, और अल्लाह मौका दे रहा है सारे मुकम्मल आठ रकात इंशाअल्लाह पढ़ने की कोशिश करो, उसमें कोशिश करो 10 आयतें पढ़ने, कितनी, अल्लाह तबारक व तआला गफलत वालों में से हमारा नाम अल्लाह इंशाअल्लाह निकालेगा। कितनी बातें होंगी, इलाज में तीन बातें, आखिरी बात, ये जुमा की भी इंशाअल्लाह आखिरी बात है, अक्सिरु ज़िक्र हादिमिल लज़्ज़ात। सुभान अल्लाह, मौत को कसरत से याद करो, आदमी के अंदर कभी गफलत नहीं आएगी इंशाअल्लाह, मौत को याद करो, याद रखो मेरे भाइयों, मौत के बारे में, याद रखने के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, लम यज़कुरहु अहदुन फी ज़िक्रिन, अगर आदमी तंग दस्ती में है, बड़ी तकलीफें हैं अतराफ में, जिंदगी बहुत परेशान कर रही है, कर्जदारियां हैं, काम नहीं है, बीमारियां हैं, इसे बोलते तंग दस्ती, सारी जिंदगी आदमी को घेर चुकी है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आदमी मौत को याद करेगा अल्लाह ताला वो तंगी से उसे बाहर निकालेगा। मौत को याद रखने की फजीलत है, याद करने की फजीलत, और इसके लिए सबसे बेहतरीन तरीका है कब्रिस्तान जाना। कहां जाना, कहां जाना भाई, पूरी टीम को लेकर जाना, चार दोस्त आए, तू भी आ जा रहे, तू भी आ जा, तू भी आ जा, मैं यहां से आ रहा हूं, तू उधर से आ जा, तू उधर से आ जा, कब्रिस्तान में बैठकर भी डिस्कशन करना हमें नहीं, तब दिल हमारा साफ हो जाएगा, गफलत वालों में से हम निकल जाएंगे और फजीलत भी मिल जाएगी। नहीं, कैसे जाना कब्रिस्तान को, कब्रिस्तान को भी जा, नमाज को भी जा रहा है आदमी, फोन करके बोलता मैं वो मस्जिद को जा रहा हूं, तू भी वहां जा। अजीब है जी, वहां नमाज के लिए भी दोस्ती चाहिए इसको, कब्रिस्तान को भी जा रहा है वहां भी उसे दोस्ती चाहिए, अकेले जाओ कब्रिस्तान, कैसे जाओ, तभी डर होता है, तभी उसका जो असल कब्रिस्तान से जो हासिल करने की इबरत है अकेले में मिलती है। चार पांच दोस्त मिलकर जाते हैं, इसका जो असल मिलना चाहिए वो नहीं मिलता, वहां भी दुनिया बना के आ जाते हैं। यहां तक कुछ लोगों को मैंने देखा है
खबर में उतरकर उसके फोन में ऐसी रिंग बजती है जो किसी गाने की होती है। वो खबर में उतरा है अपनी मां को दफनाने के लिए। खबर में हमने कौन भी बेटा उतर जाओ खबर के अंदर, भाई को दफनाने के लिए, बाप को दफनाने के लिए, ऐसी फोन रिंग उसकी बजती है। बस वहां हम कुछ नहीं कहते उसे, बाद में समझाते। अल्लाह के लिए अकेले जाओ, मौत को याद करो। ये चार बातें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही हैं। फर्ज नमाजों की पाबंदी करें पहले नंबर पर, दूसरे नंबर पर, पहले नंबर पर दुआ करें, दूसरे नंबर पर फर्ज नमाजों की पाबंदी करें, तीसरे नंबर पर तहज्जुद की पाबंदी करें, और खासकर तहज्जुद की नमाज में कम से कम 10 आयतों की तिलावत करें, और आखिर में कसरत से मौत का जिक्र करें। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक व तआला कहने से ज्यादा, सुनने से ज्यादा अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह उम्मत मुस्लिमा को अल्लाह गफलत से नजात अता फरमाए। अल्लाह उम्मत को जागने की तौफीक अता फरमाए। उम्मत पर जो परेशानियां हैं अल्लाह उन परेशानियों को दूर फरमाए। अल्लाह उम्मत की परेशानियों को दूर फरमाए। उम्मत के मसलों को अल्लाह हल फरमाए। जो भी आदमी बीमार है अल्लाह उसे शिफाए आजिला कामिला अता फरमाए। जो भी आदमी मजबूर है अल्लाह उसकी मजबूरी को दूर फरमाए। जो भी आदमी परेशान हाल है अल्लाह उसकी परेशानी को दूर फरमाए। जो भी आदमी शिर्क में डूबा हुआ है अल्लाह उसे शिर्क से बचाए, अल्लाह उसे शिर्क से बचाए, अल्लाह उसे शिर्क से बचाए। जो भी आदमी बिदात में डूबा हुआ है अल्लाह उसे बिदात की नहुसत से बचाए। दिल से दुआ करो, ये दिल से दुआ करो। अल्लाह हमारे खानदानों के, अल्लाह हमारे खानदानों के, उम्मत मुस्लिमा के हर आदमी को अल्लाह तौहीद की दौलत अता फरमाए, अल्लाह तौहीद की दौलत अता फरमाए, अल्लाह सुन्नत की इत्तिबा की दौलत अल्लाह उसे अता फरमाए। हर मुसलमान को अल्लाह ऐसे अमल की तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वो नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। व सल्लल्लाहु अलैहि नबील करीम। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरान अल मजीद व नफअना व इय्याकुम बिल आयात व अज़-ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम व रब्बुन हलीम।